लोग पेड़ के नीचे शरण लिए हुए थे। उन्हें नहीं पता था कि उनकी जेब में रखे मोबाइल फ़ोन एंटीना पोजीशन में है। अगर आप बाहर हैं तो कभी भी पेड़ के नीचे शरण ना लें। तुरंत अपना मोबाइल फ़ोन बंद कर दें या उसे एयरप्लेन मोड पर डाल दें। याद रखें, यह बिजली 10,000 वोल्ट से भी अधिक होती है।